तो दोस्तों देख सकते हो सारे बंदर छाए में बैठी है आराम से। ये देखो बड़ा बंदर है इनमें सारों में। आधा जबड़ा फटा हुआ है, देख सकते हो। बंदरिया ने भी जुड़वा बच्चे दे रखे हैं, वही देख लो जुड़वा बच्चे इस बंदरिया के। देख सकते हो
दोस्तों देख सकते हो। इस तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।